हम स्कूल के लिए लेट हो गए। अरे, मैं तो कैंडी कैट खेल रहा था। खेती बाद में, अब तालीम जरूरी है। चलो, टाइम पर पहुंचना है। मगर वो मछली। हेलो, मैं अभी जीनियस बन गया हूँ। आज का सबक है कैटनिप का राज। देखो, तस्वीर कितनी प्यारी है। ये किताब मुझसे उठती नहीं। तवज्जो दो, इल्म में ताकत है। हम हैं द स्मार्ट कैट्स क्लब।